बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज रात और आने वाली मज़ीद 4 से 5 रोज़ के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मानसून की मज़ीद मूसलाधार और तूफ़ानी बारिशों के हवाले से ताज़ा रिपोर्ट के साथ हाजिर हूँ। ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक आने वाले 24 घंटों के दौरान खलीज बंगाल से आने वाला हवा का शदीद कम दबाव पाकिस्तान में दाखिल हो जाएगा, जिसके बायस आज से 20 अगस्त के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में तूफ़ानी और सैलाबी बारिशों का इम्कान है। महकमा मौसमियात की ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक आज रात और आने वाली मज़ीद 4 रोज़ के दौरान कराची समेत सिंध, कोयटा समेत बलूचिस्तान, पेशावर समेत खैबर पख्तूनख्वा और लाहौर, इस्लामाबाद समेत पंजाब के ज़्यादातर बालाई बस्ती और जनूबी इलाकों और कश्मीर, गिलगित-बल्तिस्तान में गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ बारिश, बाद मकामात पर मूसलाधार तूफ़ानी और सैलाबी बारिशों का इम्कान है। जबकि आने वाले 5 से 6 रोज़ के दौरान मुल्क के जनूबी और मगरबी इलाकों ख़ुसूसन पेशावर समेत खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान, कराची समेत सिंध और पंजाब के मगरबी इलाके, कश्मीर, गिलगित-बल्तिस्तान और मुल्क के बालाई इलाकों में शदीद बारिशों के बायस शदीद